बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको शादो आबाद रखे। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। यह है जी हमारी इलेक्ट्रिक बाइक पाक जोन की EV PE100L। ठीक है जी। इसमें इशू ये आया कि हम जब इसको ऑन करते हैं, अब ये देखें जी, ये दोनों ऑन हालत में है और इसको हम थ्रॉटल जब देंगे तो ये हमारा जो व्हील है ये काम नहीं कर रहा। इसमें सबसे पहले जी आपने ये देख लेना है कि ये जो इसकी बैक लाइट है ये तो नहीं ऑन हो रही। अब वो मेरी जो बैक लाइट है इसकी जो बल्ब है वो ख़राब हो चुका है, जिसकी वजह से जो इसकी लाइट ऑन नहीं हो रही। इसमें इशू ये आता है कि इसका जो ब्रेक स्विच है, आपको नज़र आ रहा है, जो ब्रेक स्विच आम नॉर्मल लगा होता है, जब हम ब्रेक दबाते हैं तो ये वर्क करता है। ये जी मैंने इसको वॉश किया। वॉश करने से क्या हुआ है, ये आप खुदा ना खास्ता अगर आप बारिश में कहीं निकलते हैं तो फिर भी आप इस प्रॉब्लम को फेस कर सकते हैं। इसलिए मेरे साथ भी ये मसला पेश आया, मैंने सोचा कि आपके साथ शेयर कर लूँ। तो मैंने तो फ़िलहाल इसको वॉश किया जिसकी वजह से मुझे ये मसला आया। तो मैं आपको बताता हूँ कि इसमें मसला क्या है और इसको कैसे आप, क्योंकि आपके पास तो इस वक्त आपके पास ये स्विच तो मौजूद नहीं होगा जब आपका ये मसला आएगा। तो आपने करना क्या है, कैसे आपने बाइक को, ज़ाहिर है आपने घर से निकले हैं, बारिश आ गई है, स्विच का मसला हो गया है, तो आप उसको चेंज तो नहीं करेंगे। ज़ाहिर है आपने गाड़ी स्टार्ट करके घर तो आना है। तो वो कैसे आ सकते हैं मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आपने बाइक का जो ये वाला स्विच है, चाबी बाहर निकाल लेनी है, चाबी निकालने और ये जो इसका टॉप है जो लेफ़्ट साइड वाला जहाँ पे ये ब्रेकर भी लगा हुआ है, आपने इसको खोल लेना है और इसके अंदर ये कनेक्टर है, ये ग्रीन और इसके अंदर येलो लाइन है। एक ये तार लगी होगी और दूसरी ये ऑरेंज कलर की तार है, ऑरेंज कलर की तार है और एक साइड पे ग्रीन येलो लाइन है। वो वाला कनेक्टर नज़र आ रहा होगा। आपने क्या करना है, इस कनेक्टर को लूज़ कर देना है, आपने इसको उतार लेना है। जैसा कि मैं आपको पहले ये चेक करवा देता हूँ। लूज़ करने के अलावा ये देखिए जी हमारी वैसे ऑन हालत में है, हम थ्रॉटल दबाते हैं तो ये हमारा व्हील काम नहीं कर रहा, हरकत नहीं कर रहा। तो अभी हमने क्या करना है कि उस स्विच को, जो ब्रेक स्विच है, उसको हमने बाईपास करना। और बाईपास कैसे होगा, इसका जब हम कनेक्शन इससे उतार देंगे, इसको अलग कर लेंगे, तो हमारा वो स्विच बाईपास हो जाएगा। तो इसे आप अलग कर देंगे। अब ये देखें, ये कनेक्टर के अंदर से मैंने निकाल दिया है। गिरा इसलिए आप लगा सकते हैं, ये मैंने इसलिए आपको समझाने के लिए लगाई है कि कहीं इन तारों के अंदर आपको ये महसूस ना हो कि ये तार मिक्स ना हो जाए। इसलिए आप कोशिश करेंगे पहले इसको गिरा लगा लें या कोई टेप कर लें या कोई निशानी लगा लें, ताकि ये, ज़ाहिर है आपने अभी इसको ऑन करना है, आपने इसको अंदर रख देना। अब इसको अंदर रख के तो फिर आपने ज़ाहिर इस टॉपे को लगाएंगे और फिर आप घर जाएंगे और ये कहीं आप भूल ना जाएं, इसलिए मैंने आपको समझाने के लिए इसको गिरा आप लगा सकते हैं। ज़ाहिर आपके पास टेप भी नहीं होगी कोई निशानी लगाने के लिए भी, तो आप इसको गिरा लगा के इसके अंदर रख सकते हैं, ऐसे इसके अंदर करके। तो अभी देखिए जी, अभी हमने अलग कर दिया, हमारा टायर अभी रुका हुआ, ये दोनों ऑन हालत में है। अभी हम थ्रॉटल दबाएंगे तो ये देखें जी हमारा व्हील ऑन हो चुका है। अब इसमें हमारा मसला तो हल हो गया। अब होगा क्या कि जब आप पहले ब्रेक लगाते थे तो आपकी मोटरसाइकिल रुक जाती थी, तो अब ये रुकेगी नहीं। जैसा कि अभी हम थ्रॉटल दबाते हैं, ब्रेक दबाएंगे तो ये हमारा व्हील उसी स्पीड से ही चल रहा है, ब्रेक हम दबा रहे हैं, बंद नहीं हो रहा। इसकी वजह यह है कि अभी हमने ये वाले जो स्विच है इसको डायरेक्ट कर दिया, इसको बाईपास कर दिया है, अब इसका ताल्लुक़ इसमें नहीं रहा। तो ये हमारा, आप इस तरह इस मसले जब आपको ये मसला आए तो आप इसको इस तरह हल कर सकते हैं और बाद में फिर आप इसको आसानी के साथ तब्दील भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी बड़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। शुक्रिया।